बाज हर रोज चोरी कर कर के बहुत अमीर हो जाता है और शाम होते ही पार्टी करता था। फिर अपने काम पर लग जाता था। जहां भी बिल्ली के बच्चे दिखते, उन्हें उठकर ले जाता था और उनसे अपनी फैक्ट्री में काम करवाता था। लेकिन एक दिन बाज बिल्ली के बच्चे खोज रहा था, तभी जाल में फंस जाता है। किसान और बिल्ली भागते हुए आते हैं और किसान बाज पर चिल्ला के सच पूछने लगता है। तभी बिल्ली पुलिस को कॉल कर देती है। पुलिस आकर बाज को पकड़ लेती है। अब बाज जेल में रोने लगता है। फिर भी लाइक सब्सक्राइब नहीं